हेलो गाइज, वेलकम बैक टू द चैनल। तो आ चुके हैं फिर से एक नया अनबॉक्सिंग वीडियो लेकर। तो आइए वीडियो में बने रहिएगा दोस्तों। तो आज मेरे पास है पिजन का हॉट केटल। तो आइए वीडियो में स्टार्ट करते हैं, प्रोडक्ट को अनबॉक्स करते हैं दोस्तों। मन सच्चा सोच उच्ची मेहनती भी होवे जेड़ा उस बंदे दी तरक्की फटाफट हुंदी आ फायदे वाली गल दसा कड सारे हल